हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Redmi 13 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो सिंपली दोस्तों आज के टॉपिक में बात करेंगे हम अपने फ़ोन के डायलर पैड साउंड प्रॉब्लम के बारे में। जैसे कि दोस्तों हमारे फ़ोन में जो डायलर पैड रहता है इसमें हमें यह साउंड आता है, तो इस साउंड को हम बंद कैसे करेंगे। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे इस साउंड को आप ऑफ कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो भी बने रहिएगा और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों यहाँ पे हम साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे जाएंगे। देन इसे टैप कर देंगे, थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ में एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों जैसे कि कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो हो रहा है, तो हमें यहाँ पहला ऑप्शन शो हो रहा होगा, आप देख पा रहे हैं डायलर पैड टैप। तो सिंपली इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद हम हो जाएंगे बैक। देन इसके बाद चेक करेंगे कि हमारे डायलर पैड का साउंड बंद हुआ क्या। तो जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं हमारे फ़ोन का डायलर पैड का साउंड बंद हो चुका है। तो इसी हिसाब से दोस्तों आप अपने फ़ोन में डायलर पैड साउंड बंद कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।